इतनी बदमाशी क्यों कर रहा है बताना तू। तेरा टाइम हो गया है जाने का, घर बज गए 8, घर जाना है। चेयर पे बैठा हुआ है ना, काम फिनिश कर लेने दे, थोड़ा सा और बचा हुआ फिर चलना घर। ऐसे नहीं देखते हैं लियो, ऐसे क्या हो गया है। ओ ओले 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 ओले, अभी चलेंगे चलेंगे 8:30 बजे चलेंगे, ठीक है। अभी नहीं, 8:30 बजे चलेंगे, ठीक है। बैठो, बैठ जाओ अभी, बैठो बैठो, गुड बॉय बन जाओ, बैठ कर बैठो, जल्दी बैठो लियो।